Good morning, all the students. I am Shivam Saxena, your political science teacher. In the previous module, we have discussed about the different types of the identity or the fundamental identity of a people of the country. Under this identity, we have discussed about political identity, moral identity, and national identity. Now, today, we are going to discuss the next topic of this specific chapter. And the name of this topic is the authority of a constitution. Let's start now. We have outlined some of the functions of the constitutions perform. Around 4 to 5 functions we have already discussed about. And some of the functions we have already outlined. These functions explain that why most societies have a constitution. Okay, earlier I told about that why the constitution is there. So, I have told that constitution is the written book and which contain the agreement of all the kinds of the things that should be done in a country. So, why the constitution is important is already clear. Okay? But when we go in a detail, then the three types of the questions must be raised in our mind. The first is like this. What is a constitution? Exactly, constitution kya hona chahiye? How effective is the constitution? Constitution kitna effective hai? Aur kya keval constitution hi hai jo sab kuch kar sakta hai? These question must rise in your mind and we are going to discuss about the answer of this question in that. In most of the countries, the constitution is a compact document that comprises a number of articles about the state, specifying how the state is to be constituent and what norms it should follow. When we ask for the constitution of a country, we usually referring to the documents. देखिए, अगर हम बात करते हैं एक basic definition constitution की, तो constitution क्या है? ये है, it's a compact documents. एक compact documents है, जिसमें क्या है? Number of articles होते हैं, बहुत सारे articles लिखे होते हैं, और उन articles में क्या होता है? Specification of the working process of the state government, working process of the central government. कौन कौन से नॉर्म्स होने चाहिए, कौन कौन से नॉर्म्स फॉलो करने चाहिए, दीज थिंग्स हैज बीन मेंशन्ड. व्हेन वी आस्क फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ कंट्री, वी यूजली रेफर्स टू दिस डॉक्यूमेंट्स. जब कभी भी हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री की बात करते हैं, तो हम क्या करते हैं? हम उससे इस डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करते हैं कि एक ऐसे डॉक्यूमेंट्स दिखाइए जिसमें ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि आपको कैसे रूल्स करना है, कौन से नॉर्म्स हैं, कौन से क्या हैं. बट सम कंट्रीज लाइक यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड किंगडम्स फॉर इंस्टेंट डू नॉट हैव वन सिंगल डॉक्यूमेंट्स दैट कैन बी कॉल्ड अ कॉन्स्टिट्यूशन. देखिए, अब यहाँ पे बात हो रही थी दैट वी हैव डिस्कस अबाउट वॉट इज कॉन्स्टिट्यूशन. इट इज अ रिटन बुक. मैंने अर्लियर डिस्कस किया था कि जिसमें हर एक चीज स्पेसिफाइड की गई है कि हाउ ईच एंड एवरी थिंग इज गोइंग टू बी हैपन इन द कंट्री. बट इफ़ यू डिस्कस अबाउट द यूकेज कॉन्स्टिट्यूशन, तो यूके की कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक सिंगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है. इट इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स. और आप कह सकते हो जैसे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में एक कॉन्स्टिट्यूशन में सारी अथॉरिटी मेंशन्ड है कि भाई लेजिस्लेटिव कौन चलाएगा, कैसे होगी, एग्जीक्यूटिव क्या है, कैसे उसका अपॉइंटमेंट होगा, जुडिशरी का क्या काम है, जुडिशरी की क्या पावर्स हैं, राइट्स क्या हैं, फंडामेंटल सिटीजन सब कुछ एक ही डॉक्यूमेंट्स में है. बट अगर हम यूके की बात करते हैं, तो वहाँ पर सारी चीज़ें एक ही डॉक्यूमेंट्री या एक बुक में नहीं है. रेदर दे आर अ सीरीज ऑफ द डॉक्यूमेंट्स एंड द डिसीजन डेट टेकन कलेक्टिवली आर रिफर्स टू एज अ कॉन्स्टिट्यूशन. अब इंडिया में क्या एक बुक बना दी गई, लेकिन वहाँ पे क्या है, जैसे लेजिस्लेटिव की अलग है, लेजिस्लेटिव कॉन्स्टिट्यूशन अलग है, एग्जीक्यूटिव कॉन्स्टिट्यूशन अलग है, जुडिशरी कॉन्स्टिट्यूशन अलग है, फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन अलग है जिसमें सारे फंडामेंटल की डिटेल. तो इट्स अ सीरीज ऑफ द बुक. But at the time of taking a decision, they will just collect all the book and take a decision. ठीक है? So we can say that the constitution is a documents or a set of documents. तो यहाँ पे दो चीजें समझ आ गई कि constitution केवल एक document से एक book नहीं हो सकती है. It might be a combination of a multiple book. जैसे इंडिया की बात करते हैं, तो एक constitution की book है जिसमें सारी चीजें mentioned है. लेकिन अगर आप यूके की बात करते हैं, तो यूके में multiple books का combination constitution कहलाता है कि भाई लेजिस्लेटिव का अलग बन गया, जुडिशरी का अलग है, स्टेट लेवल का अलग कॉन्स्टिट्यूशन है. बट मैनी कंट्रीज, मैनी कॉन्स्टिट्यूशन अराउंड द वर्ल्ड एग्जिस्ट ओनली पेपर. दे आर मेयर वर्ड्स एग्जिस्टिंग ऑन द पर्चमेंट. द क्रूशियल क्वेश्चन इज हाउ इफेक्टिव अ कॉन्स्टिट्यूशन इज. ठीक है, यानी ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक शिक्षा के फॉर्म में नहीं है, एक दीक्षा के फॉर्म में नहीं है. ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो पेपर पे लिखे हुए हैं. ठीक है, तो एक क्वेश्चन ये होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन का इफेक्ट क्या है, कितने इफेक्टिव हो सकते हैं, या कॉन्स्टिट्यूशन
कितना इफेक्टिवली फंक्शन कर रहा है कंट्री के लिए, दैट क्वेश्चन वी नीड टू थिंक अबाउट. हमें सोचने की जरूरत है कि हाउ इफेक्टिव द कॉन्स्टिट्यूशन. सो इन द फर्दर फ्यू थिंग्स वी विल एनालाइज अ फ्यू ऑफ द थिंग्स इन द मोड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सी ऐसी चीजें हैं जो उसको और ज्यादा इफेक्टिव बनाती हैं. देखिए अर्लियर वी हैव डिस्कस अबाउट द फंक्शन. तो जब हमने फंक्शन डिस्कस करे तो वी मेक आवरसेल्फ क्लियर दैट दीज आर द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, दैट्स व्हाई द कॉन्स्टिट्यूशन इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. बट नाउ वी डिस्कस अबाउट द इफेक्टिवनेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि हाउ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी मोर इफेक्टिव. ठीक है, देखिए यहाँ की बात करते हैं हम लोग. वॉट एनश्योर दैट इट हैज़ अ रियल इम्पैक्ट ऑन आर लाइफ ऑफ अ पीपल मेकिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन इफेक्टिव डिपेंड ऑन द फैक्टर्स. ठीक है, तो अगर वो हमारी रियल प्रॉब्लम्स को डिस्कस करने पे या हमारी रियल प्रॉब्लम्स के बेसिस पे अगर होता है तो इट जस्ट टेक अ रियल प्रॉब्लम एंड द थिंग्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, सो फर्दर इन द नेक्स्ट वीडियो डिस्कस अबाउट दैट वॉट आर द मेजर फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन दैट मेक आर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इफेक्टिव. तो उसमें जैसे है आपका मोड ऑफ प्रोमुलगेशंस, मोड ऑफ प्रोमुलगेशंस जो है वो डिस्कस करेंगे. इसके अलावा फर्दर पोर्शन इज ऑल्सो बींग. तो अर्लियर हमने जो डिस्कस किया था वो क्या था, फंक्शंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. अब हम क्या करेंगे, फीचर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कि वाई वी कैन से दैट आर कॉन्स्टिट्यूशन इज इफेक्टिव और नॉट. ठीक है, तो आई थिंक इट इज क्लियर. इफ यू हैव एनी क्वेरी आई मेनी टाइम टोल्ड यू अबाउट दैट, यू गो थ्रू द वीडियो एंड डू वन थिंग्स आफ्टरवर्ड, नोट डाउन योर क्वेरीज. Either you can comment the queries on the comment box, or we have a one classes that is remedial classes or query sessions every Monday. So on that query sessions we will discuss all these things. So for your sites, what you have to do, you have to prepare a complete list of your queries. Go through all the 5 to 6 video which I have uploaded regarding this chapter. Under this we have just completed a one or the most important part of this particular chapter. Okay, so thank you very much. In the next video we will discuss about the further portion of this chapter. Thank you.